रिटायर होने के बाद में ये मुझे ही संभल करना पड़ता है, तकलीफ होती है ऑपरेशन कराने के बाद। ऑपरेशन से सही नहीं होता और फिर इसका तो इलाज इसका लास्ट जो घुटने दर्द, हड्डियों का दर्द, कमर का दर्द या जो भी शांति व्यवस्था बनाता है बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ये घुटने ऐसे मोड़ दिए तो सभी लोग खड़े से कर लो। अब इन्होंने रिप्लेसमेंट कर से बाहर में फोटो में कोई बात नहीं, थोड़ा बहुत सही होगा तुम्हारा छठी के बाद में बहुत सही होगा। हम ठीक हो जाते हैं बैठ जाते हैं। नहीं आ रहा होगा तो ट्रीटमेंट देने में सही है, कभी भी दर्द उल्टा ही बढ़ जाता है तो ये उसके साथ में मैं सही करने के बाद दर्द बना दिया तो उससे भी ये इलाज ये है कि जब तक बीती ना जब तक ये फ्री छोड़ो, फ्री बिल्कुल फ्री छोड़ो, फ्री और देखते चलो ना, देखो जल्दी गिरी करो और ढीली करो लाइट करो प्लीज सब लोग बाहर वेट कर लीजिए, जिसका नंबर है वही खड़े करवाइए, दवा भी चलेगी ना एक मिनट। जैसे कि जो हम वीडियोज़ में हम दिखाते हैं उससे ज़्यादा हम बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट देते हैं। कुछ चीज़ें हम दिखाते हैं आपको, कुछ चीज़ें नहीं दिखाते हैं। तो आप आइए हमारे पास ट्रीटमेंट लेने के लिए, आप ठीक हो जाएंगे, बेफिक्र होकर आप ट्रीटमेंट लेने के लिए आ सकते हैं। और हमारा एड्रेस है वो आप देख सकते हैं, ये है। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, 9 तारीख से 9 और 10 तारीख की छुट्टी है, वो आप ध्यान रखिएगा। आप फ्राइडे है नॉर्मली, वैसे फ्राइडे नॉर्मली